ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على محمد في أول كلامنا اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على محمد في آخر كلامنا وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وقال محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد رواه الترمذي جو باتیں آپ کے سامنے آئے گی ان باتوں کو دھیان سے توجہ سے ہم کو سننا ہے اور ان باتوں کے مطابق زندگی گزارنا ہے ہم جس نبی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت سننے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں وہ نبی ایسے نبی ہیں جو دنیا میں آئے تو سب سے آخر میں ہے لیکن اللہ رب العزت والجلال نے جن کے بنانے کا اور جن کے بھیجنے کا فیصلہ آدم علیہ السلام سے بھی پہلے کر دیا تھا۔ ترمذی شریف کی روایت میں ہے کہ ابو ہریرہ اس کے راوی ہے، صحابہ نے آقا سے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو نبوت کب ملی؟ تو میرے آپ کے آقا نے فرمایا کنت نبیاً، میں اس وقت نبی بن گیا تھا، وہ آدم بین الروح والجسد، جب آدم روح اور جسم کے درمیان میں تھے۔ اللہ نے آپ کو جب نبی بنا دیا تھا، اسی لیے آدم علیہ السلام سے اللہ رب العزت نے یہ کہا ولا تقرب هذه الشجرة، اس درخت کے قریب جانا۔ آدم علیہ السلام چلے گئے بھول سے، اللہ رب العزت والجلال نے انہیں دنیا میں بھیجا، جب دنیا میں آئے تو یہ جو ان سے بھول ہو گئی تھی، اس بھول کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام اللہ سے دعا کرتے رہے، اللہ سے فریاد کرتے رہے، اللہ سے استغفار کرتے رہے۔ ایک دن زبان سے جملہ نکلا الہ العالمین، میری اس دعا کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما لیجیے۔ شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ اللہ رب العزت کی طرف سے یہ بات کہی گئی کہ تم آدم محمد کو کیسے پہچانتے ہو، محمد کی آپ کو محمد کا تعارف کیسے؟ فرمایا اے اللہ، جب میں دنیا میں آ رہا تھا تو میں نے آپ کے عرش کی طرف یہ دیکھا تھا کہ اس پر ایک کلمہ لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، میں اس وقت سمجھ گیا کہ جس کے نام کو اللہ نے اپنے نام کے ساتھ لکھا ہے یہ اللہ کا کوئی خاص بندہ، اللہ کا کوئی خاص پیغمبر اور رسول ہے۔ اللہ نے ان کے صدقے تفیل میں دعا قبول کر لی، اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت حوا دیا پیغمبر۔ تو اللہ رب العزت والجلال کی طرف سے یہ بات کہی گئی کہ تم جو ہے مہر ادا کرو بیوی کا۔ انہوں نے کہا کیا مہر ادا کرے؟
ये भी शेख उल हदीस साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने लिखा है। फरमाया महर ये है कि तुम आखिरी नबी पर एक रिवायत के मुताबिक 3 मरतबा, एक रिवायत के मुताबिक 20 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लो, बस यही आपके बेगम का महर है। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह अभी दुनिया में आए नहीं है, लेकिन आपके आने का तस्करा ये सारी किताबों में है। इसीलिए अल्लाह मसूती रहमतुल्लाहि अलैह की एक किताब है, उसके हाशिए में मुहश्शिए लिखते हैं कि दुनिया में कोई नबी ऐसा नहीं आया जिस नबी से अल्लाह ने यह न कहा हो कि एक नबी आएंगे, वो आखिरी नबी होंगे, उनकी ये अलामत होगी। हर नबी ने अपनी उम्मत को आका के आने की खबर दी है, हर नबी ने, और अल्लाह ने किताबों में इसका तस्करा किया है। इसी जगह लिखा था वो नबी ऐसे नबी होंगे कि उनकी कौम उनको अपने वतन से निकाल देगी। चुनांचे आप वतन से निकल गए और उनकी हिजरत की जगह ऐसी जगह होगी जहां खजूरें बहुत ज्यादा होगी। किसी जगह यह लिखा हुआ था कि वो जब हिजरत करके अपने महजर की तरफ जाएंगे, जो उनकी हिजरत की जगह होगी, वहां उनका मामला यह होगा कि वो चंद महीने बैतुल मुकद्दस की तरफ रुक करके नमाज पढ़ेंगे। चुनांचे बुखारी शरीफ की रिवायत में है आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 16 या 17 महीने बैतुल मुकद्दस की तरफ रुक करके नमाज पढ़ा, और आगे ये बात लिखी हुई थी कि वो नमाज चंद महीने बैतुल मुकद्दस की तरफ पढ़ेंगे, बाद में अल्लाह उनके क़िबले को तब्दील कर देंगे और वो फिर उनका क़िबला बैतुल्लाह बन जाएगा। ये अलामात किताबों में लिखी हुई थी, बल्कि जो इल्म रखने वाले लोग थे, किताबों के जानने वाले लोग थे, वो ये अच्छी तरीके से इन बातों को समझते थे कि नबी आखिर उस ज़माने की क्या क्या अलामात है। एक सहाबी थे, सलमान उनका नाम था, अभी ये मुसलमान नहीं बने, अभी ये मजूसी थे। मजूसी उसको कहते हैं जो आग की परस्तिश करता है, और इनके जो वालिद मोहतरम थे वो उस मजूस, उस जो उनकी गिरजा थी जहां हमेशा आग जलती रहती थी, उसके वो बड़े जिम्मेदार थे। अब सलमान फारसी निगरानी के लिए जाया करते थे, एक दिन जाने लगे तो देखा कि एक झोपड़ी के अंदर एक बंदा नमाज पढ़ रहा है। उन्होंने उनकी नमाज को देखा तो वो मुतासिर हो गए। मुतासिर होकर उन्होंने उस राहिब से मुलाकात की। उस राहिब ने उन्हें समझाया कि ये नमाज क्या है, एक अल्लाह के मानने की बात बताई और ईसा अलैहिस्सलाम के नबी होने की बात बताई, क्योंकि जिस जमाने का जो नबी हुआ करता था, जिस जमाने का जो नबी होता था, उस जमाने के लोगों की कामयाबी और उस जमाने के लोगों की कामरानी उस जमाने के नबी की इत्तबा में होती थी। क्या तुम अल्लाह को अल्लाह मान लो और ईसा को नबी मान लो अलैहिस्सलाम। उनके बाद समझ में आ गई कि आग भी कहीं खुदा हो सकता है जो बुझ जाता है। तो अब मामला ये हुआ कि उनके वालिद मोहतरम को पता चला, जब वालिद साहब को पता चला तो उन्होंने पाबंदी लगा दी हजरत सलमान पर। हजरत सलमान पर यह पाबंदी लग गई कि बाहर नहीं निकल सकते, लेकिन उन्होंने किसी के जरिए से ये राहिब के पास पैगाम भेजा कि तुम ऐसे इलाके में मुझे भेज दो जहां मैं एक अल्लाह की इबादत और ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मान के जिंदगी गुजार सकूं। तो उन्होंने कहा तुम्हें मुल्के शाम जाना है। सलमान फारसी ने उनसे कहा अगर कोई काफिला मुल्के शाम की तरफ जाए तो तुम मुझे इत्तला दे देना ताकि मैं मुल्के शाम चले जाऊं। चुनांचे उन्हें इत्तला मिल गई और वो किसी तरीके से अपने पैरों से बेड़ियों को निकाल कर, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी मदद फरमाई और वो घर से निकले और मुल्के शाम पहुंच गए। मुल्के शाम रहते रहते एक ईसाई राहिब की खिदमत में रहे और अल्लाह को एक पहचान कर, और उस जमाने के नबी ईसा अलैहिस्सलाम जो अल्लाह की तरफ से आसमानों पर उठा लिए गए थे, वो नबी की इत्तबा में और उनकी इब्तिदा में जिंदगी गुजारते रहे। फिर जब उसके दुनिया से जाने का वक्त करीब आया,
उनसे पूछा कि अब मैं आपके बाद कहां जाऊंगा, तो उन्होंने कहा कि आप मेरे बाद नसीबैन चले जाना, वहां फला फला पादरी है उनके खिदमत में रहना। वो वहां पहुंचे, वहां रहने लगे। रहते रहते उस बंदे का भी दुनिया से जाने का वक्त करीब आ गया। जब वो बंदा दुनिया से जाने ही वाला था, उससे चंद दिन पहले उन्होंने उनसे पूछा, अगर आप दुनिया से चले गए तो मैं किसके खिदमत में जाऊंगा, तो उन्होंने उनसे कहा कि तुम यहां से रमोरिया चले जाना, वहां एक अल्लाह का बंदा है, वो पक्का सच्चा ईसाई मजहब पर कायम है, तुम वहां चले जाना और मेरा भी तारुफ वहां कर देना। वो वहां से रमोरिया चले गए, वहां रहने लगे उस ईसाई राहिब की खिदमत में, और वहां मेहनत मजदूरी की। बहुत सारी बकरियां और कुछ जानवर इकट्ठे हो गए। उसके बाद जब उस बादशाह उस राहिब के दुनिया से जाने का वक्त करीब आया, अब आप सोच रहे होंगे कि सबके जाने का वक्त करीब आ रहा, इनके जाने का कब वक्त करीब आएगा, अरे सब तो ऊपर चले जा रहे और ये हजरत है कि जिंदगी है। याद रखो, उलमा ने लिखा है कि ये सहाबी सहाबा में से ऐसे सहाबी है जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने सबसे बड़ी और सबसे लंबी उम्र दी है। दारुल देवबंद के फतावे में लिखा है, एक कौल के मुताबिक 250 साल और दूसरे कौल के मुताबिक 350 साल की अल्लाह ने इनको उम्र दी थी। इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम के सच्चे मानने वालों का जमाना भी पाया और मोहम्मद रसूलुल्लाह का जमाना भी पाया। इस किस्से को छेड़ने की वजह यह है, इस तरफ जाने की वजह यह है, ताकि मैं आपको बता दूं, जो नबी को हमने अपना नबी माना है, वो नबी का तस्किरा मक्के में पैदा होने से शुरू नहीं होता है, वो नबी का तस्किरा और वो नबी के सिलसिले में गुफ्तगु और वो नबी के सिलसिले में आपस में बातचीत उस जमाने में हो रही है जिस जमाने में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ भी नहीं लाए थे। वो रमोरिया में रहने वाला कहने लगा, अब तो कोई आदमी मेरी नजर में ऐसा नहीं है कि जिसके पास तुम चले जाओ और उसकी खिदमत करो, अब तुम आखिरी नबी का इंतजार करो। वो आखिरी नबी कि मैं चंद अलामात तुम्हें बता देता हूं, उन अलामात को देखना, अगर वो किसी शख्स में अलामात पाई जाए तो समझ लेना वही आखिरी नबी है। पहली अलामत तो ये है कि वो नबी जिस इलाके में हिजरत करेंगे वो इलाके में खजूरें बहुत ज्यादा होगी, वो उनकी हिजरत की जगह होगी अरब का इलाका होगा। सलमान फारसी ने एक काफिले के बारे में ये सुना था कि ये अरब की तरफ जा रहा है, सलमान फारसी उनके साथ जाने का इरादा कर लिए और कहा, दूसरी अलामत यह होगी कि जब कोई उस नबी की खिदमत में सदके को पेश करेगा तो वो नबी सदके को कबूल नहीं करेंगे, और कोई उस नबी की खिदमत में हदीये को कबूल करेगा तो वो नबी हदीये को कबूल कर लेंगे। और कहा, एक अलामत ये बताता हूं, उस नबी के दोनों कंधों के दरमियान मोहर नबूवत होगी और ये अलामत होगी इस बात की कि अल्लाह का रसूल है। कबूतर के अंडे से कुछ बड़ा और मुर्गी के अंडे से छोटा ऐसा निशान आपके दोनों शानों के दरमियान था, ऐसा लिखा है उलमा ने, ये अलामत होगी। अब सलमान फारसी ने जब एक काफले के बारे में ये सुना कि काफला जाने वाला है, तो वो काफले वालों से कहने लगे, तुम अरब की तरफ जा रहे हो तो मुझे भी साथ में लेकर चलो, मैं तुम्हें तुम्हारे हवाले ये बकरियां जानवर दे दूंगा, तुम्हें तुम मुझे लेके चलना। अब मामला ये हुआ, उन लोगों ने साथ में लिया और सारे जानवर भी ले लिए, और उसके बाद ये हुआ कि सलमान फारसी को वहां उन्होंने मदीना में फरोख्त कर दिया। उस जमाने में इंसान बिकते थे जैसे आज के जमाने में जानवर बिकते हैं, फरोख्त कर दिया। सलमान फारसी फरोख्त हो गए, एक यहूदी ने उनको खरीद लिया और वो यहूदी की खिदमत में रहने लगे। यहूदी की खिदमत में रहने लगे, जब उन्हें पता चला कि यहां मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आए हैं, तो वो समझ गए ये खजूरों का इलाका है, यहां मोहम्मद रसूलुल्लाह की आमद, ये नबी होने की पहली अलामत मेरी पूरी हो जाती है।
उन्होंने चंद खजूरों को जमा किया जो उन्हें उनके मालिक की तरफ से मिला करती थी। उन खजूरों को लेकर गए, आका की खिदमत में पहुंचे और आका से कहा, ये मेरी तरफ से आपके लिए सदका है। आका ने फरमाया, मैं सदके को कबूल नहीं करता, ये फुकरा मसाकीन है, उन पे ये खर्च कर दो। सलमान फारसी समझ गए ये अलामत भी पूरी होगी। फिर चंद दिनों के बाद थोड़ी सी खजूरों को इकट्ठा किया और आका की खिदमत में पहुंचे और पहुंच कर ये कहा, ये मैंने आपके लिए हदिया लाया हूं। आका ने फरमाया, मैं हदिया को कबूल करता हूं, दस्तरखान पे रख दो। दस्तरखान बिछा दिया गया, आका ने भी नोश फरमाया, आपके सहाबा ने भी नोश फरमाया। फिर आका ने सलमान से कहा, सलमान जब ये दो अलामत है तूने देख लिया है सदके और हदिये की, आजा मेरे करीब और मोरे नबूवत भी देख ले। आका ने अपनी चादर को हटाया, सलमान फारसी ने मोरे नबूवत को देखा। रिवायत में लिखा है जैसे मोरे नबूवत को देखा तो चूमने लगे और गवाही देने लगे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं ये गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल है। मैं ये गवाही देता हूँ अल्लाह एक है और आप अल्लाह के बंदे और रसूल है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का तज़किरा आपके आने से आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शुरू होता है। ईसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम से ये कहा था, याती मिन बादिही इस्मुहु अहमद, मेरे बाद एक नबी आएगा और उस नबी का नाम अहमद होगा। और ये कुरान के अंदर लिखा हुआ है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से कहा, मैं तुम्हें एक बशारत देता हूँ, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, एक नबी दुनिया में आएंगे, याती मिन बादिही, वो मेरे बाद आने वाले हैं, इस्मुहु अहमद, उनका नाम अहमद होगा। ये मेरे आका है जिनके आने से पहले उनकी अलामात दुनिया में बिखरी हुई है। इसलिए किताबों का इल्म रखने वाले और किताबों के जानने वाले जब आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अलामात को देखते थे तो समझ जाते थे कि ये आखिरी नबी है, ये आखिरी पैगंबर है। बहरहाल उस तफसील में न जाते हुए ऐसी तो बेशुमार बातें हैं कि अगर उनकी तफसील में जाया जाए तो उसी में काफी वक्त गुजर जाए आपके आने से पहले के हालात में। बल्कि आपके वालिद मोहतरम अब्दुल्ला मदीने के बाजार में थे, एक खातून ने देखा तो देखकर कहने लगी कि तुम मेरे साथ वक्त गुजारो, मैं तुम्हें 100 ऊंट दूंगी इनाम में अगर तुमने मेरे साथ वक्त गुजार लिया तो। कि तुम्हारी जान के बचाने में 100 ऊंट लगे थे, अगर तुमने मेरे साथ वक्त गुजारा तो मैं तुम्हें 100 ऊंट इनाम में दे दूंगी। अब जान बचाने में कैसे 100 ऊंट लगे थे? मौर्रिखीन ने लिखा है, इशारतन मैं आपको सुना दूं कि ये जो जमजम का कुआ था किसी वजह से 300 साल तक जमजम का कुआ बंद रहा। यह सब तारीख में लिखा है। अब अल्लाह का करना यह हुआ, अल्लाह को उस कुएं को जारी करना था, सरदार अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब आने लगे। जब ख्वाब आने लगे तो ख्वाब की वजह से उन्होंने अपने बेटे हारिस से कहा, चलो हमें जगह खोदना है। कैसे खोदे? परिंदा आया, उसने एक जगह ठोंग मारी और वो समझ गए कि यही जगह है जिसको हमें खोदना है। खुदाई शुरू की, लोगों से तआवुन मांगा, लोग कहने लगे, बाबा जी ये पथरीला इलाका है, यहाँ पर कैसे वो कुआं बाकी रहेगा? वो कुआं तो खत्म हो गया है, मिटा गया है, इसलिए हम तुम्हारा साथ नहीं दे सकते। अब ये दोनों बाप बेटे ये काम कर रहे थे, करते करते जब थक कर बैठ गए तो यह सरदार अब्दुल मुत्तलिब की जबान से जुमला निकला, कोई मेरा साथ देने वाला नहीं है, अगर अल्लाह ने मुझे 10 बेटे दिए तो एक बेटे को अल्लाह के नाम पर कुर्बान कर दूंगा कि अगर मेरी औलाद होती वो मेरा साथ देती। इन दोनों ने मिलकर वो जमजम के कुएं को खोद दिया, अल्लाह ने उस कुएं को दोबारा जारी कर दिया। इशारतन व किनायतन मैं आपके सामने तज़किरा कर रहा हूँ, ज्यादा तफसील में नहीं जा रहा हूँ। अब अल्लाह का करना यह हुआ, उधर जमजम का कुआ भी जारी हो गया और इधर सरदार अब्दुल मुत्तलिब को अल्लाह ने अपने फजल से 15 बेटे दे दिए। फिर इनको अपनी ख्याल आया, वो मन्नत जो इन्होंने मानी थी, वो तमन्ना जो इन्होंने जाहिर की थी, तो इन्होंने अपने बेटों से कहा, मेरे बेटो मैंने ये कहा था अगर अल्लाह मुझे 10 बेटे देगा तो मैं एक बेटे को कुर्बान कर दूंगा, अल्लाह ने मुझे 15 बेटे दे दिए इसलिए एक बेटे को कुर्बान करना है। वो सारे बेटे कहने लगे, आप जिसको चाहे मंतखब कर लीजिए, आपके इशारे पर हर कोई जान देने के लिए तैयार है। ये जज्बा उस औलाद का था
जिस वक्त जमाने में अभी कोई नबी मौजूद नहीं है। सरदार ने कहा, सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने, कि ऐसा नहीं होगा कि मैं किसी को कत्ल कर दूं, बल्कि मैं कुरान डालूंगा। कुरान डाला गया। कुरान डालने के बाद जब नाम निकाला तो नाम निकला अल्लाह के रसूल के वालिद हजरत अब्दुल्लाह का, कि अब्दुल्लाह को कत्ल कर दिया जाएगा। ठीक है, अब्दुल्ला ही कत्ल होंगे। अब अब्दुल्ला बड़े खूबसूरत, बड़े शायर, मक्के में लोग इनसे बड़ी मोहब्बत करते थे, तो मक्के के बहुत सारे लोग जमा हो गए। सरदार कहने लगे, वो सरदार अब्दुल मुत्तलिब, ऐसा नहीं होगा, इस बच्चे को कत्ल नहीं किया जाएगा, इस नौजवान को रवा नहीं किया जाएगा, ये तो बड़ा खूबसूरत नौजवान है। सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ये सरदार का बोल है, ये खाली नहीं जा सकता, होगा वही जो मैंने इरादा कर लिया है। जब लोगों ने बहुत समझाया तो इनके दिल में यह बात आई कि नजरान में काहना रहती है, वो जो फैसला करेगी उस फैसले को मैं कबूल कर लूंगा। अल्लाह का करना यह हुआ। देखो, ये तारीखी बातों में, किताबों में मुख्तलिफ बातें लिखी हुई होती है, इसलिए जो बात मैं आपको बयान कर रहा हूँ वो अलग जगह लिखी है। इस वाक्य में और भी कुछ कमी ज्यादती वो दूसरी जगह लिखी हुई है। अब हर हर बात को छेड़ने का मौका भी नहीं है, इसलिए एक किताब को सामने रखकर मैं आपके सामने ये बात नकल कर रहा हूँ। एक अहले इल्म की जो बात आई है मेरे पास, वो आपके सामने नकल कर रहा हूँ। चंद लोगों का काफिला नजरान पहुंचा, और नजरान पहुंचने के बाद वो काहिना से कहा, वो काहिना कहने लगी कि अगर तुम्हारे दरमियान किसी इंसान का कत्ल हो जाता है तो तुम क्या करते हो? कहा, हम ये करते हैं, एक इंसान के कत्ल के बदले में अगर कोई किसी को कत्ल करता है, उसके बदले में उसे कत्ल किया जाता है, लेकिन अगर वो दूसरे को कत्ल नहीं करवाना चाहता, उसके घर वाले कत्ल नहीं करवाना चाहते, बल्कि मुआवजा लेना चाहते हैं, तो हम एक इंसान का मुआवजा 10 ऊंट देते हैं, 10 ऊंट दियत में देते हैं। का ऐसा करना, एक पर्ची पर अब्दुल्ला का नाम लिखना और दूसरे पर्ची पर 10 ऊंट का नाम लिखना, और ये पर्ची डालना। अब जिसके नाम से पर्ची निकल जाए, वो अगर अब्दुल्ला का नाम पर्ची में निकला तो 10 के बजाय 20 कर देना। फिर पर्ची डालना, उस जमाने में तीर चलते थे, लेकिन आपके समझने के लिए मैं पर्ची का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ, एक पर्ची। अब सरदार अब्दुल मुत्तलिब के पास जब ये मामला आया, वो काहिना ने ये कही, एक पर्ची पर अब्दुल्ला का नाम और दूसरे पर्ची पर 10 वोट लिखना, अगर नाम फिर भी अब्दुल्ला का निकला तो 10 के 20 कर देना, फिर अब्दुल्ला का नाम निकला तो 20 के 30 कर देना, फिर अब्दुल्ला का नाम निकला तो 30 के 40 कर देना, ऐसे करते जाना, यहाँ तक के अब्दुल्ला के बजाय ऊँटों का नाम निकल जाए तो फिर ऊँटों को जबा कर देना और ऊँटों को कुर्बान कर देना। ये बात सामने आएगी तो सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ऐसा कर लिया जाए कि मैं 100 ऊंट लेकर एक पहाड़ी के पास खड़े हो जाता हूं और कुरान डाल दिया जाए। कुरान डाला गया एक पर्ची पर, उस जमाने में तीर पर लिखा था। आपके समझने के लिए मैं पर्ची का कलीमा इस्तेमाल कर रहा हूं। एक तरफ 10 वोट लिखे गए और दूसरी तरफ सरदार अब्दुल्ला का नाम लिखा गया। जब पर्ची उठाई गई और कुरान निकाला गया तो नाम अब्दुल्ला ही का निकला, तो 10 के 20 कर दिए गए। फिर निकाला गया तो फिर भी अब्दुल्ला ही का नाम निकला, फिर 30 कर दिए गए। फिर भी नाम सरदार अब्दुल्ला का निकला तो 30 के 40 कर दिए गए। फिर भी नाम निकला तो 40 के 50 कर दिए गए। ऐसा करते करते वो पर्ची पर 100 वोट लिखे गए। एक तरफ 100 वोट है और एक तरफ अब्दुल्ला का नाम है। जब कुरान डाला गया और कुरान निकाला गया तो बजाय अब्दुल्ला के पर ऊंटों का नाम निकला, तो लोगों ने नारा लगाया कि 100 ऊंट कुर्बान कर दिए जाएंगे और अब्दुल्ला की जान बचा ली जाएगी। तो अल्लाह के रसूल की खिदमत में एक